कतरा मांगे। इसमें कोई शक नहीं, शक व शुबात का लफ्ज भी बोलना इजाजत नहीं कि जन्नत कभी नसीब नहीं होगी अगर हौज़ कौसर पे हुज़ूर पाक सल्लम नहीं होंगे। मैं उसकी सीरत को ये देखता ही नहीं कि नबी मुझसे क्या चाहता है। फर्स्ट पोजीशन के कॉमर्स डिपार्टमेंट से मोहम्मद मुनीब। फजाएं वहशतें आज़ाद फिरती हैं, मोहब्बत बांझ है और नफरतें आज़ाद फिरती हैं। गरीबे शहर की बेटी के सर में चांदनी उतरी, अमीरे शहर की बन मूर्तियां आज़ाद फिरती हैं, अमीरे शहर की बन मूर्तियां आज़ाद फिरती हैं। इन चीज़ों से कौमियत बनती है, कौमें बनती हैं। 200 साल तक हमें पढ़ाया गया कि रंग से, नस्ल से, जुबान से और इलाके से कौमें बनती हैं। इलाके को सबसे ज्यादा अहमियत दी गई। मादर वतन, वतन हम है तेरी शम्मा के परवानों में, धरती माता। लेकिन ये इतना बोदा रिश्ता है, इतना कमजोर रिश्ता है कि जब कभी ये माँ जानवरों के लिए घास नहीं देती और पीने के लिए पानी नहीं देते, तारीख शाहिद है कि लोग इस माँ पर लानत भेजते हैं और किसी दूसरे की माँ को फतह करने चले जाते हैं। असल हमारा मसला यह है कि हम जहां भी खड़े होते हैं, जहां भी होते हैं, हमारा ये ईमान ही नहीं है कि हमने मरना है। और हम अल्लाह के हजूर कभी नहीं रात को पूछते, कभी नहीं सुबह पूछते कि जिन बच्चों की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर है, अगर इन्हीं के बारे में मुझसे एक भी दफा पूछ लिया गया तो मैं आंसरेबल हूंगा, तो मैं वहां जवाब क्या दे सकूंगा। पहली पोजीशन ली है हाफिजा सफिया शौकत। स्पोर्ट्स सोसाइटी बाकायदा इफ्तार करते हुए कि यकीनन तुम्हारे जिस्मों का तुम्हारे ऊपर हक है। आप लोगों के सामने यूं रहे कि लोगों के मुंह से ये कलमात भी निकले कि माशाअल्लाह इसकी सेहत कितनी अच्छी है। तो समटाइम इट्स वेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, तो आई वुड लव टेक द वर्ड्स वेरी इजी एंड योर कम्युनिकेशन मस्ट बी अंडरस्टैंडेबल बाय द सीमा। behalf of all sportsmen assure you that as the best athlete of 8 Sports Gala 2013 और भी सामने रसा उठा लिया और जोशो खरोश और ये इंजीनियर और इस वक्त कंधों पे मियां अली जो कि जिसको कंधों पे उठाया गया। ये 9th एनुअल स्पोर्ट्स हो रही हैं कंटिन्यूसली हमारी, जिसमें हमारे कुछ 2000 से ज़्यादा बच्चे, और जैसे अब आपने देखा है कि लड़कियों की तादाद माशाल्लाह ज़्यादा हो गई है, तो बच्चियां भी उसी शौक़ के साथ हर गेम में हिस्सा ले रही हैं। यूनिवर्सिटी में भी इस कैंपस का जो रोल है वो तकरीबन 40% है। Now I would like to invite the winner of departmental trophy
Information Technology Department. जाते हुए भी उसके तेवर अजीब थे, शिकवे थे कुछ बहार से मलामत के साथ साथ। सफ़र में जब कभी ज़्यादा सफ़र की बात चलती है, हवा पत्तों को संग लेकर हमारे साथ चलती है। जितने अहबाब से अमृतसर, दिल्ली और लखनऊ में मिला हूँ, उन सबका एक सवाल था कि गुजरांवाला कैसा है। उस सवाल की मुझे वहाँ समझ नहीं आई, यहाँ आके समझ आ गई है। ज़बां पर मसलहत, दिल डरने वाला। ज़बां पर मसलहत, दिल डरने वाला, बड़ा आया मोहब्बत करने वाला। वाह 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 वाह। देख कर दाढ़ी मेरी तू मुझे मुल्ला ना समझ, मेरे सर पर मेरी टोपी के इजाफे को ना देख, ज़ाहरी हुलिया मेरा तक के परेशान ना हो, मेरे मजमून को पढ़ मेरे लिफाफे को ना देख। और ये जो आपको सारे रंग नज़र आ रहे हैं, ये मेरा एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ है। वो मेरे माली से लेकर, वो मेरे स्वीपर से लेकर, ये डेजिग्नेशन ना होते तो मैं इन्हें ये कभी ना कहता कि ये मेरे माली हैं और ये मेरे स्वीपर हैं। ये मेरे दोस्त हैं, ये मेरे भाई हैं। मैं इनके हाथ में सलाम लेता हूँ और मैं खुश होता हूँ। गैर निसाबी सरगर्मियाँ जो होती हैं वो तालिब इल्म को शौर बख्शती हैं कि वो अदबी महफिलों में बैठे और उसमें अदबी ज़ौक़ पैदा होता है। मुल्क के जैसे हालात जा रहे हैं, ऐसे सबको देखते हुए ऐसी गैर निसाबी सरगर्मियाँ, मुशायरा वगैरह, शेर व शायरी, इससे स्टूडेंट को ना सुकून मिलता है, दिली सुकून मिलता है। जिस दिन की ये अदब की महफिलें और ये चीज़ें कम हुई हैं, उसका रिजल्ट ये निकला है कि बेराह रवी ज़्यादा हो गई है। तो बच्चे बुराइयों से बचेंगे, राह रास्त में रहेंगे। आप मामा को साथ ले जी, मेरी तो तबीयत खराब है। सॉरी बेटा। अब इतना कह रहे हैं तो मान जाएं। आपने बोला है, अब तो जाना पड़ेगा। Never use this word. Nobody is intelligent. Allah Almighty hasn't said anywhere in any place. He only says the people who are successful and whosoever, wherever he or she is, they will be very convenient and easy to achieve the objective. The condition, the provision is only laysa lil insane illa ma sa'a. It's not your fault. It's the fault of us who are your elders, whether in the shape of parents, in the shape of teacher, in the shape of administration. We couldn't do anything better for you, so that you should like and you should be able to understand where the actual education is and where the actual institutions are. And the time will come for you when you will cross the border
and you will see which university name is recognized worldwide. Number 1 is Punjab University. University of the Punjab, Gujranwala campus from Pakistan. Professor Dr. Muhammad Ehsan Malik, General Director. Ladies and gentlemen, from Pakistan, this is University of the Punjab, Gujranwala campus. Professor Dr. Muhammad Ehsan Malik, Director General, honored here tonight with the 2012 International Arch of Europe Award for the commitment to quality in education. This is University of the Punjab, Gujranwala campus from Pakistan. University of the Punjab, Gujranwala campus du Pakistan, représenté par le professeur Dr. Muhammad Ehsan Malik, directeur général. में
कुरान की पहली आयत जो खुदा की तरफ से इंसान की तरफ भेजा गया आखिरी पैगाम है, उसकी पहली आयत में इल्म और कलम का जिक्र है। ये कोई इत्तफाक नहीं है। काबिल साद एहतराम प्रोफेसर डॉक्टर मुजाहिद कामरान, वाइस चांसलर जामिया पंजाब, मेरे उस्ताद मोहतरम डॉक्टर लियाकत साहब, मेहमान गिरामी, मेरे बाजू, पंजाब यूनिवर्सिटी की फैकल्टी, पंजाब यूनिवर्सिटी के एम्प्लॉइज़, पंजाब यूनिवर्सिटी के तलबा के नाम करता हूँ। ये इन्हीं का था और ये इन्हीं के लिए है। वतन